कई बार बहुत ज़्यादा खाँसी हो जाती है और हम कई बार दवाइयाँ बदल-बदल कर ले लेते हैं, लेकिन कोई आराम नहीं लगता है। मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप एक बार इसको ट्राई कीजिएगा, मैंने खुद इसको ट्राई किया है और मुझको काफ़ी हद तक आराम मिला है। और अगर मैं यही सलाह दूँगी, गर्म पानी के साथ लें इसको, तो ज़्यादा बेटर होगा। आपकी इसमें क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और इन्फॉर्मेशन के लिए आप सब्सक्राइब करना ना